अस्सलामुअलैकुम, वेलकम अगेन स्मार्ट टेक स्किल चैनल पर। जी बिल्कुल, मैं बात करने वाला था एक्स फैन के ऊपर और अचानक वो वीडियो की जो सेकंड्स थी वो एंड हो गई। अच्छा है आपने रिमाइंडर मैसेज मुझे कमेंट किया, तो मैं अब इस बारे में बात कर लेता हूँ। एक्स फैन का जो बेहतर यूजेज है ना, एक्स फैन जब आप अपने एयर कंडीशन में ऑन कर देते हैं, ठीक है, तो जब आप इस बटन को ऑन कर देते हैं, अगर आपके रिमोट कंट्रोल पे एक्स फैन है, कभी कभार कोई और बटन भी होता है वो बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन एक्स फैन का अगर बटन है तो जस्ट आप इसको ऑन करें। आपका जब एयर कंडीशन ऑफ हो जाएगा ना, तो उसके बाद क्या होगा पता है आपको? जब एयर कंडीशन ऑफ हो जाएगा तो आपका एसी काम नहीं करेगा, कूलिंग छोड़ देगा, लेकिन इंडोर के अंदर जो ब्लोअर होता है, जो एयर थ्रो कर रहा होता है, वो मूव करता रहेगा। जब ब्लोअर एयर थ्रो कर रहा होगा, वो मूव कर रहा होगा, तो इसका मतलब ये होगा कि जब इंडोर जो चल रहा होता है, जो गैस चल रही होती है, तो वो मॉइस्चर बनाती है, नमी आती है, वो नमी बहती हुई गिरती है और ड्रेन हो जाती है। लेकिन अगर अचानक एसी बंद करेंगे तो उससे प्रॉब्लम ये होगा कि वो नमी ठहरेगी। तो इसका मतलब आपकी इंडोर कॉयल की लीकेज की ज़्यादातर वजह ये भी बनेगी कि अगर वो कॉयल आपका ड्राई नहीं होगा तो ज़्यादातर लीकेज की वजह ये भी बनेगा कि वो सड़ना शुरू हो जाएगा, गलना शुरू हो जाएगा। तो एक्स फैन का यूज़ इसलिए एयर कंडीशन में किया करें, कंपनी ने इसलिए दिया है ताकि एसी जैसे ही आप ऑफ करेंगे तो 2 से 3 मिनट के लिए ब्लोअर यानी उसका पंखा जो है वो चलता रहेगा, इंडोर की तरफ से, आउटर से नहीं, ठीक है, इंडोर से चलता रहेगा, ताकि उसकी जो कॉयल हो उसको ड्राई करे, बिल्कुल ड्राई कर दे, ताकि नमी वगैरह रहे ना, क्योंकि अगर नमी रहेगी तो आपका एयर कंडीशन खराब होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो कंपनी ने कुछ एसीज में ये फंक्शन एक्स फैन करके मेंशन किया है, कुछ में कुछ और करके फंक्शन को मेंशन किया है, ठीक है। छोटी वीडियो बनती है, लेकिन डिटेल में मजीद भी बात करूंगा इस हवाले से, और रिमोट कंट्रोल के मजीद फीचर के ऊपर भी हम डिस्कस ज़रूर करेंगे। आप लोग को रिमोट कंट्रोल के किसी फीचर के बारे में जानना भी हो तो आप हमें कमेंट करें, उस फीचर के ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को गाइड करने की पूरी कोशिश करूंगा।